ऑल्दो मेरी होंडा में बात हुई थी, होंडा वाले कहते कि यार आपको यहाँ एजेंसी छोड़ना पड़ेगा और 4-5 घंटे लगेंगे। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आई होप यू आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। और मैं भी यहाँ पे बहुत बढ़िया हूँ और इसी के साथ मैं अपना व्लॉग स्टार्ट करता हूँ। यार क्या बताऊँ तुम्हें, आज व्लॉग करने का मन यूँ करेगा कि गाड़ी ने बहुत परेशान कर रखा है, होंडा सिटी ने। वो परेशान क्यों कर रखा है उसका भी दो रीज़न है। फर्स्ट है कि पहले भाई टायर में ऐसी जगह पंचर हुआ है कि जो ढंग से लग नहीं पाएगा, तो वो टायर खुल के अंदर से ही लगेगा। वो साइड में प्रोफाइल में पंचर लगा है, मैं आपको फ़ोटो दिखाऊंगा, उसके बाद फ़ोटो देख लेना वो कहाँ लगा है। और टायर बस क्या बताऊँ, छोड़ो, मूड ख़राब हो गया। और उसी के साथ अभी आ रहा है मैसेज मुझे, DPF रीजनरेशन रिक्वायर्ड। ये मैसेज आ रहा है, DPF रीजनरेशन रिक्वायर्ड। इसे ठीक करना मतलब मुझे कहीं खड़ी करनी पड़ेगी गाड़ी, और वो कैसे ठीक करते हैं अब मैं देखता हूँ, कुछ 1-2 वीडियो देख के समझ जाएंगे। यूट्यूब जिंदाबाद। या फिर एक बार मैं मैसेज कर देता हूँ होंडा सिटी वालों को, होंडा वालों को कि क्या चल रहा है, क्यों आया है, क्यों वाई आना नहीं चाहिए था। अभी तो सर्विस हुई थी इसकी, अब 10 पे होगी ना, 6629 किलोमीटर चल रही है। पूछा जाएगा और इसका जवाब जो देगी वो होंडा कंपनी देगी। ठीक है भाई, ठीक है। तो भाई मैं अभी था सहारनपुर में, तो इसके लिए जो टायर पंचर हो रहा है, गुड़गांव से मैं कल रात आया था, तो फिर टायर पंचर हो रहा था, बल्कि बीच में हवा भी भरवा ली थी। पर अभी जैसे हालात हैं, हवा फुल भरवा ली है। और एक टायर वाला है सचदेवा टायर्स, उसके पास जाऊंगा, वो कुछ सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है या फिर टायर ही बदलवाना पड़ेगा, वो देखते हैं। क्योंकि साइड प्रोफाइल वाले टायर कामयाब नहीं हो पाते जो पंचर होते हैं। उसमें क्या होता है कि लचकते हैं टायर, जब भी आप ट्रैवल करते हैं तो गड्ढे में जाएगी या फिर जैसे भी जाएगी तो बम्प होते हैं, तो पंचर जो होते हैं वो ढंग से वर्क नहीं करते जो साइड में लगते हैं। तो ये हिसाब है। तो अभी देखते हैं कि क्या जुगाड़बाजी होती है, और जो जुगाड़बाजी होगी वो आपको ज़रूर शेयर की जाएगी और आपको बताया जाएगा कि क्या क्या हुआ। तो गाइस अभी स्टपनी वाला टायर लगा देंगे, वो वाला भैया ठीक करेंगे और 4-4:30 बजे तक मिल जाएगा। ये आ गया हमारा दोबारा गुडियर का टायर। हर तो बंद, तो बेचारे को पेंसिल लग गया, अब वहाँ सही होएगा तो वो 1-1.5 घंटा दबा के बैठना पड़ेगा। तो गाइस सी द डिफरेंस, ये अपना वो दोबारा 185 आ गया और ये है हमारा 195। तो ये साइड प्रोफाइल है, देख लो। तुम कहते हो कंपेयर नहीं करता, ये साइड प्रोफाइल ऐसे भी देख लो और ये वाली ऐसे भी देख लो। ठीक है, अब ये देख लो, रिम बाहर आ रहा है और ये टायर अंदर है, और इसमें रिम हो गया कवर। ठीक है, टायर आ गया बाहर। ये देखो, हो गया ना डाउट क्लियर? अगर जो डाउट है तो कमेंट करो, कुछ पूछना है तो बताओ। डिफ्लेशन वार्निंग सिस्टम आया था ना, तो उसका जुगाड़ यहीं से होगा कि हैंड ब्रेक खींचा आपने, न्यूट्रल में डाली गाड़ी और आप एंटर करो, इनिशलाइज करना। ठीक है, तो इनिशलाइज हो गया, न्यूट्रल में कंप्लीटेड। इनिशलाइज कंप्लीटेड दिखा रहा है, नहीं जा रहा, तो अभी करते हैं कॉल। तो गाइज अभी हमने टायर तो दे दिया। वो अंकल कहते कि मैं इसे पकड़ के बैठूंगा 1 घंटा, अंदर से पंचर वगैरह लगाऊंगा, आपको 4:30 बजे तक मैं दे दूंगा। और कह रहे कि कोई प्रॉब्लम नहीं आने की। बट प्रॉब्लम दूसरी भी हमारे पास जो है कि DPF रीजनरेशन रिक्वायर्ड, इसके लिए मैंने कॉल कर दिया है होंडा वालों को, होंडा वाले मुझे बता देंगे। तो जैसा भी होगा मैं आपको दिखा दूंगा। तो गाइस मैं बताता हूँ, DPF वार्निंग सिस्टम आया था मुझे, तो मैंने वहाँ पे डिफ्लेशन वार्निंग सिस्टम होता है, DPF वार्निंग सिस्टम आया था और डिफ्लेशन वार्निंग सिस्टम होता है इसमें सेटिंग्स में, जो मैंने आपको दिखाया था। तो वो मैंने इनिशियलाइज कर दिया था। अब देखा 15-20 मिनट हुई मुझे गाड़ी चलाते हुए, वो वार्निंग सिस्टम DPF वाला हट गया। ऑल्दो मेरी होंडा में बात हुई थी, होंडा वाले कहते कि यार आपको यहाँ एजेंसी छोड़ना पड़ेगा और 4-5 घंटे लगेंगे वो DPF सुधार करने में, DPF वार्निंग जो आ रही थी हमें। ठीक है, उसके लिए वो ये रीज़न बता रहे थे कि क्यों हो जाता है जब आपकी गाड़ी कई टाइम से खड़ी रहती है, और BS6 में ये होता है, और कार्बन जब जम जाता है तो तब ये इशू आता है। बट मेरी गाड़ी चलती रहती है तो ऐसा होना तो नहीं चाहिए था, पर हो गया। तो अगर जो दोबारा से आई लाइट तो मैं फिर एजेंसी छोड़नी पड़ेगी, क्या करें, सहारनपुर में ही छोड़नी पड़ेगी, गुड़गांव तो जा नहीं सकते, तो यहीं पे छोड़ देंगे। अब देखो, अब लाइट नहीं आ रही है इसमें, वार्निंग सिस्टम DPF वगैरह कुछ नहीं आ रहा।
दिमाग खराब हो जाता है ऐसी चीज़ों पे, कभी आ रही है कभी जा रही है। अब देखते हैं, अगर जो दोबारा आई तो फिर एजेंसी दिखा देंगे। तो भाई आए थे अभी देखने 3 पंचर हो रखे हैं, 1 2 और एक अंदर वाला वीडियो, वो फोटो दिखा दी किसने था। गाइस मैं तुम्हें बताता हूँ कि सीन क्या हुआ। सीन ये हुआ कि अभी मैं दोबारा वापस आया था यहाँ पे, तो बताया गया कि एक पंचर था, मतलब जो पहले चेक किया था, बट पता लगा यहाँ पे मैंने भैया को कहा था कि चेक करना दोबारा से टायर, तो वहाँ पे 2 पंचर और मिले, तो टोटल 3 पंचर निकले और वो भी बहुत छोटे छोटे से हैं। तो अब ये लग रहा है तो टायर में मिसफॉल्ट हो गया है, फिर पता नहीं क्या वायर घुसी जिस तरीके से भी है। तो ये कहते कि वारंटी के अंदर है, दिखा लो एक बार। फिर मैंने सोचा कि यार सही करा लेता हूँ, क्या दिक्कत आ रही है। फिर टायर तो बढ़िया ही, कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर ठीक ही करा लेंगे। तो इसी के साथ करते हैं व्लॉग एंड आई होप यू लाइक माय वीडियो, सो प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल अगर जो आप नए हैं चैनल पे। टिल देन लव यू ऑल, बाय।